आप सभी को मेरा नमस्कार। और शुरू करने से पहले कुछ पंक्तियां आप सबके लिए कि प्यार का ताना बाना बुनने वालों की ज़रूरत थी, कि प्यार का ताना बाना बुनने वालों की ज़रूरत थी, बागों से फूलों को चुनने वालों की ज़रूरत थी, कि एक अरसे से मैंने कई नज़में लिख रखी थी, कि प्यार से बैठ के सुनने वालों की ज़रूरत थी। जैसा कि इन्होंने बताया कि मेरा नाम रोहित कैड़ा है, उत्तराखंड से हूँ मैं। नैनीताल एक बहुत खूबसूरत जगह है, नाम सुना होगा शायद आपने, तो वहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ। और बाय प्रोफेशन आई एम मर्चेंट नेवी ऑफिसर। इंडियन नेवी नहीं है, मर्चेंट नेवी है। और 10-12 साल हो गए लिखते हुए, शौकिया तौर पे लिखता हूँ। और समंदर और इश्क की जो लहरें हैं उसके बीच में मैंने कई गोते लगाए हैं कई सालों से, ठीक है। तो उस सफ़र पे आपको लेके चलने की कोशिश करूँगा, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। मीलों दूर निकल चुका हूँ, अब भी किनारे पर मेरी नज़र है। मीलों दूर निकल चुका हूँ, अब भी किनारे पर मेरी नज़र है। आज फिर लहरों से कहा मैंने, चलो जहां मेरा घर है। आओ होकर आते हैं अपनों के बीच में, मेरी याद हो बसी उन सपनों के बीच में। हंसते हुए चेहरों को पास से देखेंगे, चुपके से मुस्कुराहटों को मुट्ठी में भर लेंगे। आओ मिलकर आते हैं उस पुरानी सी गली से, मेरे आंगन में खिली उस नन्ही सी कली से। इन लम्हों को थाम लेना, बस इतनी मेरी गुजर है। आज फिर लहरों से कहा मैंने, चलो जहां मेरा घर है। मेरे पिता की आंखों में मेरे लिए दुआ होगी, मेरे पिता की आंखों में मेरे लिए दुआ होगी। दरवाजे पर नजर लगाए खड़ी मेरी माँ होगी। मेरे महबूब के दिल में आज कोई मेरी याद होगी, और दोस्तों की महफिल में आज फिर से मेरी बात होगी। मौसम की है ये बेरुखी, मौसम की है बेरुखी, या सर्द हवाओं का ये असर है। आज फिर लहरों से कहा मैंने, चलो जहां मेरा घर है। आज फिर लहरों से कहा मैंने, चलो जहां मेरा घर है। अपनों की खुशियों की मैं ख्वाहिश कर रहा हूं, अपनों की खुशियों की मैं ख्वाहिश कर रहा हूं। अधूरे से सपनों को पूरा करने की कोशिश कर रहा हूं। जानता हूं मेरी याद तुझे अक्सर रुलाती है, जानता हूं मेरी याद तुझे अक्सर रुलाती है। जल्दी घर आऊंगा माँ, बस थोड़ा वक्त और बाकी है। बेगानी सी ये मंजिल है, अनजाना सा ये सफर है। आज फिर लहरों से कहा मैंने, चलो जहां मेरा घर है। आज फिर लहरों से कहा मैंने, चलो जहां मेरा घर है। शुक्रिया। तो ये थी समंदर की लहरें। अब इश्क की लहरों पे ले चलता हूँ। तो लिखा है कि कारीगरी तेरे रुखसार पर जब कुदरत की हुआ करती थी, कारीगरी तेरे रुखसार पर जब कुदरत की हुआ करती थी। खिलवाड़ करती हवा जब तेरी जुल्फों को छुआ करती थी। कोई हाले दिल पूछ लेता तो मैं यूं बयान करता, कि मुलाकात मेरी रूह की तब खुदा से हुआ करती थी। अगला लिखा है कि ऐ मेरे मालिक मेरा ये काम कर दे, ऐ मेरे मालिक मेरा ये काम कर दे। मुझे ढलता हुआ सूरज उसे शाम कर दे। ऐ मेरे मालिक मेरा ये काम कर दे, मुझे ढलता हुआ सूरज उसे शाम कर दे। तमन्ना उससे मिलने की बड़ी जोरों पे है, मुझे बादल कर दे उसे आसमान कर दे। बरसात सभी को अच्छी लगती है, जब इंसान प्यार में होता है तो उसे ज़्यादा अच्छी लगती है। तो लिखा है कि गरज के बरस जाए बादल फिर से, गरज के बरस जाए बादल फिर से। मेरे महबूब को तेरी ये बरसात अच्छी लगती है। गरज के बरस जाए बादल फिर से, मेरे महबूब को तेरी ये बरसात अच्छी लगती है। समंदर का माजी मैं हूँ यादों के सफर में, ऐ समंदर उसे तेरी ये रात अच्छी लगती है। गरज के बरस जाए बादल फिर से, मेरे महबूब को तेरी ये बरसात अच्छी लगती है। बारिश की बूंदों से उसका कोई पुराना नाता है, बारिश की बूंदों से उसका कोई पुराना नाता है। जाने क्यों ऐसे भीग कर एक सुकून सा आता है। किसी कच्ची सड़क पर हम उस रोज भीगे थे, हर रिमझिम पर वो लम्हा फिर से याद आता है। हर रिमझिम पर वो लम्हा फिर से याद आता है। खुशबू में लिपटा खुद को कोई तोहफा बना दे, ऐ मौसम उसे तेरी ये सौगात अच्छी लगती है। गरज के बरस जाए बादल फिर से, मेरे महबूब को तेरी ये बरसात अच्छी लगती है। बहुत बढ़िया भाई। मिट्टी को छूकर बूंदों से एक खुशबू आती है,
मिट्टी को छूकर बूंदों से खुशबू आती है, सावन की धुन पर मतवाली वो कोयल सी गाती है, पायल की छम छम करना उसको अच्छा लगता है, और बच्चों संग संग वो भी एक बच्ची बन जाती है। फूलों से मिलकर खुद को एक गुलदस्ता बना दे, ऐ सावन उसे तेरी हर बात अच्छी लगती है, गरज के बरस जाए बादल फिर से, मेरे महबूब को तेरी ये बरसात अच्छी लगती है। शुक्रिया। जब इंसान प्यार में होता है उसे सब अच्छा लगता है, जब प्यार टूट जाता है तो इंसान भी टूट जाता है। और वो बोलते हैं ना कि जो दूध का जला होता है वो छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। तो ब्रेकअप के बाद अगर कभी कोई अपना हाथ आगे बढ़ाता है तो इंसान घबराता है कि फिर से वो जो वाकया है दोबारा उसके साथ ना हो, डरता है इंसान। संभालिएगा कि धोखे से इस दिल पर मेरे वार कहीं ना हो जाए, कि धोखे से इस दिल पर मेरे वार कहीं ना हो जाए, मतवाले इन नैनों से तकरार कहीं ना हो जाए। यूं तो दुनिया की बातों का मुझको कोई खौफ नहीं, पर डर इस बात का है मुझको कि प्यार कहीं ना हो जाए, पर डर इस बात का है मुझको कि प्यार कहीं ना हो जाए। सीने में ये कैसी हलचल कैसी ये बेचैनी है, सीने में कैसी ये हलचल कैसी ये बेचैनी है, कह दूं क्या मैं बात वो तुमसे जो शायद मुझको कहनी है, कागज की कश्ती का मांझी यूं लाचार ना हो जाए, और डर इस बात का है मुझको कि प्यार कहीं ना हो जाए। बहुत बढ़िया है। शुक्रिया। मांझी मेरा पेन नेम है, मांझी के नाम से मैं लिखता हूं। आगे लिखा है कि कैसे शर्मीले से बनकर वो दूर तमाशा देख रहे हैं। लड़कियों की ना बहुत खास बात होती है कि उन्हें पता होता है कि उन्हें पता है, बट वो अनजान बनने की कोशिश करते हैं और सारा प्रेशर लड़के के ऊपर आता है। तो संभालिएगा कि कैसे शर्मीले से बनकर वो दूर तमाशा देख रहे, वैसे तो वो भोले हैं पर क्या खूब वो पासा फेंक रहे, इश्क की इस बाजी में मेरी हार कहीं ना हो जाए, और डर इस बात का है मुझको कि प्यार कहीं ना हो जाए, और डर इस बात का है मुझको कि प्यार कहीं ना हो जाए। शुक्रिया। तो जैसा कि मैंने बताया था कि जो इश्क की लहर है उस पर आपको ले चलूंगा। तो जो इश्क की लहर होती है ना वो समंदर से ज़्यादा ऊपर उठती है, लेकिन पटकती भी बहुत ज़्यादा है, उसकी चोट भी ज़्यादा लगती है। तो जब आपकी लाइफ से कोई अचानक से चला जाता है तो कुछ वक्त तक तो हम उसको एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते कि वो चला गया है या चली गई, राइट। तो एक वैक्यूम क्रिएट होता है लाइफ में, उस वैक्यूम को फिल करने के लिए हम उससे रिजेंबल करती हुई चीज़ों को हम ढूंढते हैं। तो जब मेरे साथ ऐसा हुआ था तो उसके घर के बगल में ना अगरबत्तियों का एक गोडाउन था जहाँ से बहुत अच्छी अच्छी खुशबू आती थी। तो उसका घर जब आता था उससे 50-60 मीटर पहले से मुझे पता लग जाता था कि उसका घर आने वाला है, बिकॉज दैट एरोमा जो आती थी उससे पता लग जाता था। उसकी मुझे इतनी आदत हो चुकी थी कि जब वो लाइफ से चली गई तो उसको इतना मिस करता था कि मैं उसकी गली में सिर्फ इसलिए जाता था कि उस खुशबू को मैं सूंघ सकूँ। वो उसकी जो फ्रेग्रेंस थी उससे मैं उसको रिजेंबल करता था, उसकी प्रेजेंस को। तो लिखा है, संभालिएगा, कि जिंदगी में और भी अहम काम है मुझको, जिंदगी में और भी अहम काम है मुझको, पर तेरी इस गली से गुजरना भी तो जरूरी है। जिंदगी में और भी अहम काम है मुझको, पर तेरी इस गली से गुजरना भी तो जरूरी है। कैसे मिटा दूं तुझे इस दिल से अब बता, अब इस दिल का यूं धड़कना भी तो जरूरी है, अब इस दिल का यूं धड़कना भी तो जरूरी है। और मेरे इन आंसुओं को तू मेरी कोई कमजोरी ना समझना, मेरे इन आंसुओं को तू मेरी कोई कमजोरी ना समझना, अब इन आंसुओं का निकलना भी तो जरूरी है। और रात भर की रोशनी तो मैं भी चाहता हूँ, इन मोमबत्तियों का पिघलना भी तो जरूरी है। मेरा तेरी इस गली से गुजरना भी तो जरूरी है। तू भी जानती है कि साथ देने का वादा था तेरा, तू भी जानती है कि साथ देने का वादा था तेरा, पर सबके सामने तेरा मुकरना भी तो जरूरी है। और जी तो करता है कि जिंदगी भर की नफरतें कर लूं, पर जिंदगी भर तुझसे प्यार करना भी तो जरूरी है। मेरा तेरी इस गली से गुजरना भी तो जरूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया। जब इंसान चला जाता है ना तो हर कोई कोशिश करता है उसे वापस लाने की, और जैसा कि भाई ने बताया कि कुछ रीज़न होता नहीं है, मैं इससे एग्री करता हूँ। और जब रीज़न मांगा जाता है तो फिर बहाने ही मिलते हैं, कुछ ना कुछ बहाने मिल जाते हैं। कैसे बहाने मिलते हैं सुनिएगा, कि मना तेरे शहर में मेरा आना हो गया क्या, मना तेरे शहर में मेरा आना हो गया क्या, तुझे मुझको भुलाए जमाना हो गया क्या, मना तेरे शहर में मेरा आना हो गया क्या, तुझे मुझको भुलाए जमाना हो गया क्या, मुझसे ना मिलने की तेरी वो जो मजबूरी थी, अब वो तेरा बहाना हो गया क्या, मना तेरे शहर में मेरा आना हो गया क्या। वो भी एक दौर था जब घंटों तक तू मेरी नज़में सुना करती थी,
वो भी एक दौर था जब घंटों तक तू मेरी नज़में सुना करती थी, अब अरसों तक भी अपनी कोई बात नहीं होती। मिलती है भीड़ लाखों की हर रोज़ हर कदम पर, बस एक तू ही है जो अब मेरे कभी साथ नहीं होती। हमारे रिश्ते की वो जो हकीकत थी, हमारे रिश्ते की वो जो हकीकत थी, अब वो तेरा फसाना हो गया क्या? मना तेरे शहर में मेरा आना हो गया क्या? मेरे लौटने का अब शिद्दतों से इंतज़ार नहीं होता, मेरे लौटने का अब शिद्दतों से इंतज़ार नहीं होता, तेरी गली में भी अब तेरा दीदार नहीं होता। नाकाम कोशिशें करता हूँ मैं हर दिन तुझे भुलाने की, पर किसी और से अब तेरे जैसा प्यार नहीं होता। तेरे दिल में जो मेरी कोई मंजिल थी, तेरे दिल में जो कोई मेरी मंजिल थी, किसी और का वो ठिकाना हो गया क्या? मना तेरे शहर में मेरा आना हो गया क्या? तुझे मुझको भुलाए ज़माना हो गया क्या? कि दिल को मैं शायद फिर भी समझा लूँ, कि दिल को मैं शायद फिर भी समझा लूँ, पर ये आंखें धोखा देती हैं। दिल को मैं शायद फिर भी समझा लूँ, ये आंखें धोखा देती हैं। होठ मेरे मुस्कुराते रहते हैं, पर आंखें अक्सर रो देती हैं। आईने से झांकता मेरा अक्स मुझसे ही खिलवाड़ कर जाता है। जो मीठी सी यादें संजो कर रखी हैं, उन्हें कुछ ऐसे बर्बाद कर जाता है। मेरी हर खता, मेरी हर गलती को मुझे याद दिलाता है। मेरा अक्स मुझे सारे हिसाब गिनाता है। मैं लाख छुपाना चाहूँ, ये सब सच कह देती हैं। होठ मेरे मुस्कुराते रहते हैं, आंखें रो देती हैं। जाने क्यों तुम इतना बदल गई, मुझसे इतना दूर कैसे निकल गई। जो बात दिल में थी वो बता तो देती, अपने उस अंदेशे को जता तो देती। तुम्हें रुलाने का सताने का मेरा कोई इरादा ना था, पर तुम्हें जाता हुआ देखूं ऐसा भी कोई वादा ना था। कह बैठा ऐसी कुछ बातें जो मुझको तुमसे कहनी ना थी। दे दी तुम्हें कुछ तकलीफें जो शायद तुमको देनी ना थी। माफ़ कर दोगी मैं इस उम्मीद में चल रहा था, मैं समझ ना पाया कि वक्त हाथ से निकल रहा था। तेरी हर मीठी याद को आंसुओं में भिगो देती हैं। होठ मुस्कुराते रहते हैं, अक्सर आंखें रो देती हैं। तोड़ गई तुम रिश्ता मुझसे बस इतनी सी बात पे, तोड़ गई तुम रिश्ता मुझसे बस इतनी सी बात पे। छोड़ गई सब कुछ तुम वक्त पे हालात पे। माना कि मैं जल्दी में था, माना कि मैं जल्दी में था, पर प्यार मेरा बुलंदी में था। इल्म ना था मुझे ज़रा भी इस बात का कि मजाक बन जाएगा मेरे इन जज्बात का। एक बार कह देती तो तुम्हें बता देता, एक बार कह देती तो तुम्हें बता देता। तुम्हारी आंखों का ये पर्दा मैं हटा देता, पर गलत फहमियाँ जो आई वो ज़रा भी टली नहीं। मैं तुम्हारी ओर भागता रहा, तुम मेरी ओर चली नहीं। मैं तुम्हारी ओर भागता रहा, तुम मेरी ओर चली नहीं। कौन कहाँ पर गलत था शायद मुझको पता नहीं, और सजा मिली मुझे उतनी जितनी मेरी खता नहीं। रह रह कर मेरे दिल की ये टोह लेती है। होठ मेरे मुस्कुराते हैं पर आंखें रो देती हैं। होठ मेरे मुस्कुराते हैं पर आंखें अक्सर रो देती हैं। तो समय की पाबंदी है, ख़त्म करता हूँ। और जाने से पहले एक शेर उस माँ के नाम जिसकी वजह से आज हम सब यहाँ पर हैं, कि उसकी हंसी को हम दुआ कहते हैं, उसके आंचल को आसमां कहते हैं। उसकी हंसी को हम दुआ कहते हैं, उसके आंचल को आसमां कहते हैं। जिसे जन्नत में तुम कहते हो खुदा, अपने घर में हम उसे माँ कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ध्यान से सुनने के लिए। थैंक यू सो मच।